السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني فهما رب زدني عملا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعدا لمن أدرك رمضان فلم يغفر له ہر قسم کی حمد و ثنا تمہیدات تمجیدات ہر قسم کی اکتائی بڑھائی شہنشائی وحدائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے انگنت لا تعداد بے حد و شمار درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر محترم محتشم مکرم دوستو بزرگو رمضان کی آمد آمد ہے اگر ہم سمجھیں تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے سارے کے سارے مومن خوش بھی ہیں اور پرجوش بھی ہیں رمضان کا استقبال کرنے کے لیے رمضان المبارک کا مہینہ یہ مہینہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے ایام معدودات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ چند دنوں کا آپ کے پاس مہمان یہ میں نے بھیجا ہے یہ مہینہ برکتوں والا مہینہ ہوتا ہے برکت والا بخشش والا نیکیوں والا اس میں انسان نیکیاں کرتا ہے اللہ کو مناتا ہے اللہ سے اپنی دعاؤں کو قبول کرواتا ہے اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے اپنے گناہوں کو بخشواتا ہے یہ رمضان کا مہینہ اللہ کا مہمان ہے جس طرح کہ آپ تصور کریں ہمارے گھر میں کوئی بہت بڑا مہمان آنا ہو تو ہماری کس طرح تیاری ہوتی ہے گھر میں صفائیاں ہوتی ہیں ہم پرجوش ہوتے ہیں سارے کے سارے چھوٹے بڑے خوش ہوتے ہیں اچھے کپڑے پہنتے ہیں اس کا پرجوش استقبال کرتے ہیں یہ ہے ہمارا مہمان اور جو اللہ کا مہمان ہے اس کا ہم نے کس طرح استقبال کرنا ہے اس کا استقبال کس طرح ہونا چاہیے ایک ہے ہمارا مہمان اس کا ہم استقبال کرتے ہیں بڑے جوش کے ساتھ بڑی خوشی کے ساتھ اور جو اللہ کا مہمان ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے ایمان والو اے کلمہ پڑھنے والو اے مسلمانوں
आप पर साल में एक दफा रोजे फर्ज कर दिए गए हैं। हर छोटे बड़े पर अल्लाह ने ये रोजे फर्ज किए हैं, इनका मकसद क्या है? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम डर जाओ, ताकि तुम्हारे दिलों के अंदर मेरा खौफ बैठ जाए, मेरा खौफ पैदा हो जाए। अब देखना यह है, रोजों के साथ कहा लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर जाओ। इसके अलावा जितनी भी इबादत हैं, अगर बंदे के दिल में डर ना हो तो बंदा वो इबादत कर नहीं सकता। अब देखें, नमाज बंदा पढ़ता है, क्यों? बंदे के दिल में डर होता है। बंदा हज करता है, ज़कात देता है, दुनिया के जितने भी गुनाह हैं, चुगली है, गीबत है, जिना है, चोरी है, जिस तरह का भी कोई गुनाह है, बंदा डरता है, उससे बचता है। उसकी वजह क्या होती है कि उसके दिल में अल्लाह का डर होता है। अगर इंसानों के दिलों से अल्लाह का डर खत्म हो जाए तो सारे के सारे गुनाह शुरू हो जाएं। जिस बंदे के दिल में अल्लाह का डर नहीं होता, जिस बंदे के दिल में अल्लाह का खौफ नहीं होता, यकीनन वही गुनाह करता है। अब सिर्फ और सिर्फ रोजों के साथ ही क्यों कहा गया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर जाओ? नमाज भी है उसके साथ नहीं कहा गया, ज़कात भी है उसके साथ नहीं कहा गया, हज भी है उसके साथ नहीं कहा गया, चुगली गीबत जिस तरह के भी गुनाह हैं उनके साथ नहीं कहा गया। इसकी वजह यह है, जो रोजे हैं ये प्रैक्टिकल है, ये एक प्रैक्टिकल है। जिस तरह के बंदा नमाज पढ़ता है, बंदे के दिल में ये शुबा हो सकता है, डर हो सकता है कि यार मैंने किसी को दिखलानी है, मुझे लोग कहें वाह जी वाह कैसा नमाजी है, बड़ा बड़ी नमाजें पढ़ता है, बंदे के दिल में ये आ सकता है। हज करता है इसलिए कि यार लोग कहें बहुत बड़ा हाजी है, ज़कातें देता है इसलिए कि लोग कहें यार बड़ा सखी है, बड़ी सखावतें करता है। ये है दूसरी इबादतें, लेकिन जब बारी आती है रोजे की, बंदा सुबह उठा है, सुबह को उठ करके सहरी की है, उसके बाद उसने रोज़ा रखा है, उसके बाद सारा दिन भूख प्यास बर्दाश्त करता है, भूख प्यास के साथ गुनाहों से बचता है, शहवात से बचता है, भूख बहुत ज़्यादा लगी है, प्यास भी बहुत लगी है, मस्जिद में आया है, वुजू करने लगा है, हाथ चुल्लू भरा है पानी से, कुल्ली की है, जब कुल्ली की है दिल भी कर रहा है पानी को नीचे उतार लूं, दिल भी कर रहा है, प्यास लगी हुई है, कोई बंदा देखने वाला भी नहीं है, सिर्फ अल्लाह देखने वाला है, उसके अलावा इस बंदे को कोई देखने वाला नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का डर इसके दिल में है, पानी मुंह में ले जाता है, ले जा करके उसको अंदर नहीं निकलता बल्कि बाहर फेंक देता है। सिर्फ सिर्फ वजह क्या होती है कि मुझे अल्लाह देख रहा है। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर जाओ, रोजों के साथ इसलिए कहा गया है कि लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर जाओ। बंदा घर में गया, प्यास बहुत शदीद लगी हुई है, फ्रिज खोली, कोई बंदा देखने वाला भी नहीं है, घर में कोई नहीं उसको देखने वाला, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह देखने वाला है, फ्रिज से निकाल करके ठंडा पानी नहीं पीता, उसकी वजह यह है कि सिर्फ मेरा रब देखने वाला है, इसके अलावा मुझे कोई नहीं देखने वाला अल्लाह के सामने। उसके अलावा पानी पी भी सकता है, प्यास भी लगी है, इस्तेताअत भी है, कोई देखने वाला भी नहीं है, पानी इसलिए नहीं पीता लअल्लकुम तत्तकून, अल्लाह का डर इसके दिल में है। इसलिए कहा गया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ऐ ईमान वालों तुम पर रोजे इसलिए फर्ज किए गए हैं कि तुम्हारे दिल के अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाए, अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए, आपके दिल में तकवा पैदा हो जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ मेरे बंदे, ऐ मुसलमान, ऐ कलमा पढ़ने वाले, तूने हलाल चीजों को छोड़ा है इसलिए कि तेरे रब ने तुझे हुक्म दिया था। हलाल चीजों को इसलिए छोड़ा कि अल्लाह ने हुक्म दिया, पूरा साल और रोजे के बाद भी हम हलाल चीजें खाते हैं, लेकिन सुबह से लेकर शाम तक हम हलाल चीजों को तर्क करते हैं। उसकी वजह यह होती है कि रब ने हमें मना किया है कि हमने हलाल चीजों को भी नहीं खाना। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदे, तूने मेरे कहने पर हलाल चीजों को छोड़ा है, तूने मैंने तुझे कैसे कैसे इनाम दिए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, गुफिर लहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बी, तूने मेरे कहने पे हलाल चीजों को छोड़ा है, अल्लाह ताला सारे के सारे पिछले गुनाहों के, इस बंदे के जितने भी पिछले गुनाह होते हैं, अल्लाह सारे इस बंदे के
गुनाह को माफ कर देता है। वलिल्लाहि उताकान्नार, अल्लाह ताला इसके गर्दन को आग से आजाद कर देता है। असौमु जुन्ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं ये जो रोजा इस बंदे ने रखा है ना मेरे कहने पे हलाल चीजों को छोड़ा है, अल्लाह ताला फरमाते हैं आग से ये रोजा इसके लिए डाल बन जाती है। क्यामत का दिन होगा, कोई बंदा किसी को पूछने वाला नहीं होगा, नफसा नफसी का आलम होगा, हर एक दूसरे से बागरा होगा कहीं ये मुझसे नेकी ना मांग ले। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी, ये बाप बेटे ये रिश्ते जितने भी हैं एक दूसरे से बागरे होंगे कहीं ये मुझसे नेकी ना मांग ले। ये अफरा तफरी का आलम, ये नफसा नफसी का आलम जब होगा, हर बंदे को अपनी अपनी जान की पड़ी होगी, उस वक्त जब ये बंदे को अपनी जान की पड़ी होगी तो अचानक एक चीज अल्लाह के दरबार में हाजिर होगी, एक इंसान एक रूह अल्लाह के दरबार में हाजिर होगी, कहेगी ऐ अल्लाह ये जो बंदा था ना दुनिया में रह करके इसने सिर्फ और सिर्फ तेरी खातर मनातुहु तामा व शहवाती, ऐ अल्लाह इसने रोजा रखा था और सिर्फ तेरी खातर सिर्फ तेरी वजह से सिर्फ तेरे डर से, तेरा डर इसके दिल में था तो इसने खाने को भी छोड़ा, हर तरह के गुनाहों को भी छोड़ा, अपने शहवात को भी छोड़ा, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तेरे लिए, ऐ अल्लाह इस नफरी के आलम में इस नफसा नफसी के आलम में मैं रोज़ा हूँ, मैं इस बंदे के लिए सिफारिश करता हूँ, ऐ अल्लाह मेरी सिफारिश को कबूल करके इसको जन्नत का सर्टिफिकेट अता कर दे। यह है हलाल चीज़ों को छोड़ने पर। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया क़यामत का दिन होगा, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उन 8 में से एक दरवाजे का नाम है रियान। अल्लाह ताला फरमाएंगे उस वक्त उस जो दरवाज़ा है उससे आवाज़ आएगी, ऐन साइमून, रोज़ा रखने वाले कहाँ हैं, अल्लाह से डरने वाले कहाँ हैं, अल्लाह से डर के खाने पीने को तर्क करने वाले कहाँ हैं। तो ये रोज़ेदार खड़े होंगे और स्पेशल जो इनके लिए दरवाज़ा बनाया होगा उनमें से ये दाखिल हो जाएंगे। ये हैं वो इनामात जो इस बंदे ने हलाल चीज़ों को छोड़ा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे बंदे तूने मेरे कहने पे हलाल चीज़ों को छोड़ा है, अल्लाह ताला ने इतने इनामात तुझे दिए हैं, अगर तू मेरे कहने पे हराम चीज़ों को भी छोड़ दे तो सोच ले अल्लाह कितना तुझे कितने बड़े बड़े इनाम अल्लाह तुझे अता करेगा। हलाल चीज़ों को छोड़ा, अल्लाह ने इतने इनाम दिए, अगर हराम को भी छोड़ेगा तो अल्लाह कितने बड़े बड़े इनाम देगा। एक बंदा ये है, दूसरी तरफ बंदा वो है जो सुबह को उठा, उसने सहरी की है, सारा दिन रोज़ा रखा है, भूख प्यास बर्दाश्त की है, इसका रोज़ा भी है, ये गुनाह भी करता है, रोज़ा भी है, चुगलियाँ भी करता है, रोज़ा भी है, गीबत भी करता है, रोज़ा भी है, गुनाह भी करता है, रोज़ा भी है, गाने भी सुनता है, रोज़ा भी है, झूठ भी बोलता है, फ्रॉड भी करता है, रोज़े के साथ साथ सारे के सारे काम करता है। तो प्यारे पैगंबर ने इस आदमी के बारे में फरमाया है बुअदल लिमन अदरका रमजाना फलम यगफर लहू, ऐसा आदमी जो बंदा रोज़ा भी रखता है, रोज़ा रखने के साथ साथ गुनाह भी करता है, रोज़ा भी रखता है, झूठ फ्रॉड चुगली जो जितने भी बड़े बड़े गुनाह हैं ये गुनाह भी नहीं छोड़ता, प्यारे पैगंबर ने फरमाया तबाह हो जाए इस तरह का बंदा, बर्बाद हो जाए इस तरह का बंदा। जिस बंदे की ज़िंदगी में रमज़ान आया उस बंदे ने रोज़ा भी रखा, भूख प्यास भी बर्दाश्त की है, भूख प्यास बर्दाश्त करने के बाद भी अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश नहीं करवा सका, अपने गुनाह बख्शवा नहीं सका, इस बंदे के लिए प्यारे पैगंबर ने फरमाया है तबाही है, बर्बादी है इस आदमी के लिए जिस बंदे की ज़िंदगी में रमज़ान आया, रमज़ान आने के बावजूद भी इस आदमी ने इस रमज़ान से फ़ायदा उठा करके अल्लाह को मनाया नहीं, अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश नहीं करवा सका। ये उस आदमी के लिए है बर्बादी और दूरी, उस आदमी के लिए है जो बंदा रोज़ा रखता है लेकिन उसको मुकम्मल नहीं करता, उसमें गुनाहों को नहीं छोड़ता, उसमें गुनाह भी करता है, सारे काम करता है लेकिन रोज़ा भी रखता है। और जो बंदा बिल्कुल रोज़ा रखता ही नहीं है उसके लिए कितना बड़ा गुनाह होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं जो बंदा रमज़ान का रोज़ा बग़ैर वजह के छोड़ता है, बीमारी भी नहीं है,
कोई सफर भी नहीं है, कोई और मसला भी नहीं। हमारे यहाँ तो बीमारियां भी आजकल, मतलब थोड़ी सी बीमारी हो जाए तो हम रुख्सत निकाल लेते हैं कि लो जी बस मैं बीमार हो गया हूँ तो मैं रोज़ा नहीं रख सकता। ये उलमा ने ये बात बयान की है, इस तरह की बीमारी हो अगर बंदा रोज़ा रखे तो वो बीमारी बढ़ने का खतरा हो, इतनी बीमारी बढ़ जाए कि बंदे को मौत का खदशा पैदा हो जाए। किस तरह की बीमारी में रोज़ा छोड़ना है? इस तरह की बीमारी जिसमें इंसान रोज़ा रखे, रोज़ा रखने के बाद बंदे को ये खतरा लाहक हो जाए, बंदे को ये परेशानी हो, अगर मैंने रोज़ा रख लिया तो ये जो बीमारी है ना ये बढ़ जाएगी और इतनी बढ़ जाएगी कि ये मौत के मुंह तक मुझे ले जाएगी। इस बीमारी में रोज़ा रखना, रोज़ा छोड़ना जायज़ है। इसके अलावा कोई और बीमारी नहीं जो आजकल हमारे यहाँ है कि थोड़ा सा नज़ला हो जाए, थोड़ा सा ज़ुकाम हो जाए, हम रोज़ा छोड़ के बैठ जाते हैं। थोड़ा सा कोई मसला बन जाए तो हम रोज़ा छोड़ के बैठ जाते हैं। और आप देखें हट्टे कट्टे जिनको अल्लाह ने इतनी बड़ी बड़ी सेहतें दी, अच्छी अच्छी सेहतें दी हुई हैं, अच्छी सेहत है, दुनिया के सारे काम कर लेते हैं, लेकिन जब रोज़े की बारी आती है तो रोज़ा नहीं रखना। वजह क्या है? यार मेरी सेहत ख़राब है, मैं बीमार हूँ। इस तरह का जो बंदा है, अल्लाह ने सेहत भी दी हुई है, सेहत के बावजूद रोज़ा नहीं रखता, अल्लाह की नाशुक्री करता है, अल्लाह की कसम है अगर बंदा ये सोच के रोज़ा नहीं रखता कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है लेकिन तबीयत ठीक है बहाना करता है, अगर अल्लाह को गुस्सा आ गया तो अल्लाह ने उसी तरह का बीमार कर देना है कि बंदा रोज़ा ना रख सके। ये हम सफ़र में भी इसी तरह करते हैं, थोड़ा सा सफ़र करना हो तो रोज़ा छोड़ देते हैं। आप देखें जब मक्का फतह हुआ, ये 9 और 10 हिजरी का वाक्या है, मक्का फतह हुआ तो सारे के सारे सहाबा मदीना से मक्का की तरफ चले। इस तरह की गर्मी थी जो ये है मदीना और मक्का, इस तरह की जो गर्मी है आप देखें झुलसा देने वाली गर्मी होती है, बहुत ज़्यादा। हमारे तो आधी गर्मी भी नहीं होती उस तरह की, इतनी गर्मी होती है कि जो रेत और ये गर्मी और मतलब हमारे जैसे जो लोग हैं ये तो वैसे इनकी चमड़ियाँ पिघल जाएँ, इस तरह की गर्मी होती है जून जुलाई में। तो सहाबा सारे के सारे उधर से चले मक्का की तरफ, इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि प्यारे पैगंबर ने ये महसूस किया कि सहाबा जो हैं ये इस गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है, झुलसा देने वाला सूरज फुल तपा हुआ है और बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। तो प्यारे पैगंबर ने सहाबा इकराम से फरमाया मेरे सहाबा बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है, बर्दाश्त से बाहर हो रहा है, तो आप रोज़े को छोड़ दें। कुदैद मुकाम पर प्यारे पैगंबर ने ये फरमाया तो सारे के सारे सहाबा परेशान हो गए, अल्लाह के रसूल रोज़ा हम छोड़ दें? रोज़ा छोड़ने का तसव्वुर ही नहीं, अल्लाह के रसूल इतना रोज़ा, इसका इतना अजर है। प्यारे पैगंबर ने फरमाया एक बंदा रोज़ा छोड़ता है, जानबूझकर रोज़ा छोड़ता है, उसके बाद सारी ज़िंदगी भी रोज़े रखता रहे, जितनी उसकी ज़िंदगी है सारी ज़िंदगी क़यामत तक वो रोज़े रखता रहे, वो एक रोज़ा जो इसने जानबूझकर छोड़ा है उसके अजर को ये नहीं पहुँच सकता। सारे के सारे सहाबा परेशान हो गए, अल्लाह के रसूल हम रोज़ा छोड़ दें? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब रोज़ा रखते थे इतनी गर्मी हुआ करती थी, उस गर्मी की वजह से बेहोश हो जाया करते थे, और बेहोश हो जाते हम उनके मुंह पर पानी मारते, उनको फिर होश आता, फिर बेहोश हो जाते, फिर होश आता, फिर बेहोश हो जाते, ये उनकी हालत थी गर्मी की वजह से, फिर भी रोज़ा नहीं छोड़ते थे। और आज हमारी थोड़ी सी मसला बन जाए, थोड़ा सा सफ़र करना, आजकल तो हमारे सफ़र ही बहुत ज़्यादा आसान हो गए हैं, इसी तरह जिस तरह बंदा घर में बैठा हुआ है घर से भी ज़्यादा आसान, एसी लगा है, पुरसकून माहौल है, बंदा सफ़र करता है, उसमें बंदे को रोज़ा क्या कहता है। बहरहाल रोज़ा नहीं छोड़ना चाहिए किसी भी हालत में। हाँ ज़्यादा हालत ख़राब है या बहुत ज़्यादा लंबा रोज़ा सफ़र करना है, इस हालत में बंदा रोज़ा छोड़ सकता है, इसके अलावा कोई दूसरी हालत नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए, तकवा पैदा हो जाए। ये जो रमज़ान है ये साल बाद एक महीना आता है, ये उसी तरह है जिस तरह के बड़े बड़े जो अदारे होते हैं ना, ये साल बाद एक वर्कशॉप करवाते हैं और अपने जितने भी लोग होते हैं उनको जमा करते हैं, उधर मुहासबा होता है
और लोगों से पूछा जाता है आपने साल में क्या किया है, क्या क्या गलतियां हैं, आपने क्या क्या करना है, कहां कहां इसलाह हो सकती है, तो यही एक वर्कशॉप है। साल बाद ये वर्कशॉप होती है, हम अपना मुहासबा करते हैं, अपनी गलतियों को सेट करते हैं, जो हम साल में हमारी जो बुरी आदत बन चुकी होती हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, उनको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। एक बंदा है रमज़ान से पहले भी उसी तरह का है, रमज़ान से पहले भी झूठ बोलता है, रमज़ान से पहले भी चुगलियाँ करता है, रमज़ान से पहले भी नमाज़ें छोड़ता है, रमज़ान से पहले भी बड़े बड़े गुनाह करता है, रमज़ान से पहले भी उसी तरह का। उसके बाद रमज़ान आया, रमज़ान में उसने अपने आप को स्टेबल किया, अपने आप को कंट्रोल किया, ना चुगली की ना गुनाह किया, रोज़े भी पूरे पूरे रखे हैं। लेकिन उसके बाद जब रमज़ान गया, रमज़ान के बाद फिर वही रूटीन पे आ गया, फिर वही गुनाह, फिर वही चुगलियाँ, फिर वही गिबतें, फिर वही सारा सिस्टम शुरू कर दिया। इस बंदे ने रमज़ान का जो फ़र्ज़ था वो तो अदा किया है, लेकिन जो रमज़ान का मकसद था वो इसने पूरा नहीं किया। मकसद ये था लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, तुम्हारे दिलों के अंदर अल्लाह का डर और खौफ पैदा हो जाए। जिस तरह रमज़ान के अंदर तुम्हारे अंदर ये ताकत भी थी, तुम्हें भूख और प्यास भी थी, तुम पानी को मुंह में ले जाते भी थे और पानी को उसके बाद बाहर निकाल देते थे, उसकी वजह ये होती थी कि अल्लाह देख रहा है। यही हमें प्रैक्टिकल करवाना चाहते हैं अल्लाह ताला, कि जब रमज़ान गुजर जाए, रमज़ान गुजरने के बाद जब आपके सामने गुनाह करने की आपके अंदर इस्तात भी हो, आपके अंदर ताकत भी हो, आप गुनाह कर सकते भी हो, आपको कोई देखने वाला भी हो, सिर्फ अल्लाह का डर हो, जिस तरह आपने मुंह में पानी लिया था और सिर्फ अल्लाह के डर की वजह से उस पानी को बाहर निकाल दिया था, इसी तरह रमज़ान के बाद जब आपके सामने गुनाह करने की एक सिक्कत और ताकत भी हो, आप फिर भी गुनाह ना करें, वजह उसकी ये हो कि अल्लाह देख रहा है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ और डर पैदा हो जाए। इसलिए रमज़ान का महीना आ रहा है, अपनी नीयतों को दुरुस्त कर लें, अपना मुहासबा कर लें, अपने दिलों को साफ कर लें। एक बंदा है रमज़ान की बहुत तैयारी करता है, रमज़ान में नेकियां भी बहुत करता है, सुबह सुबह उठता है, उसके बाद अफ्तारी सहरी और रात को बड़े बड़े क्याम स्याम ये सारा कुछ करता है, लेकिन उसके दिल के अंदर नफरत है किसी के बारे में, कीना है, बुग़्ज़ है, अदावत है, तो अल्लाह की कसम उसकी नेकियों का कोई फायदा नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, मुझे मेरी उम्मत में से चंद लोगों के आमाल दिखलाए गए, मैंने देखा कि तहामा इलाके के पहाड़ जितनी बड़ी बड़ी नेकियां, बहुत बड़ी बड़ी नेकियां इन लोगों की, इन नेकियों में उनकी नमाजें भी हैं, उनके क्याम भी हैं, उनके स्याम भी हैं, उनके रोजे भी हैं, उनकी सुबह से शाम तक उनकी जो प्यास और भूख है ये भी है, सब कुछ है, लेकिन उसके बाद क्या होता है, इतनी बड़ी बड़ी नेकियां हैं, अल्लाह ताला सारी की सारी नेकियों को ज़ाय कर देता है, हबा मंसूरा, फूंक मार करके सारी की सारी नेकियों को बर्बाद कर देता है। दूसरी तरफ एक आदमी है, प्यारे पैगंबर ने फरमाया, मुझे एक और आदमी दिखलाया गया, मस्जिद में आता है, एक तिनका युखरिजु हर रजुलु मिनल मस्जिद, वो आदमी मस्जिद से एक तिनका उठा करके मस्जिद से बाहर फेंक देता है, सिर्फ और सिर्फ इसी छोटी सी नेकी की वजह से अल्लाह ताला उसे जन्नत का दाखिला अता कर देते हैं। एक वो आदमी है जो तहामा इलाके के पहाड़ जितनी बड़ी बड़ी नेकियां लेकर के आया है, अल्लाह ताला सारी की सारी नेकियों को ज़ाय कर देते हैं, और दूसरी तरफ वो आदमी है जो छोटी सी नेकी करता है, इस छोटी सी नेकी की वजह से अल्लाह ताला उसे जन्नत का दाखिला अता कर देते हैं। वजह सिर्फ और सिर्फ ये है, यौम ला यनफाउ मालुम वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, क़यामत का दिन होगा, जो बंदा अपनी नेकियों को लेकर के आएगा, नेकियों को साथ उसका जो दिल है ये कल्बे सलीम होगा, हर किस्म की अदावत से, नफरत से, कीने से, बुग़्ज़ से, हर किस्म की कदूरत से पाक, साफ, शफाफ और क्लियर दिल लेकर के आएगा, उसकी नेकियां अल्लाह के दरबार में कबूल की जाएंगी। प्यारे पैगंबर ने फरमाया, एक आदमी है बहुत ज़्यादा नेकियां करता है, बहुत ज़्यादा लंबे लंबे क्याम और स्याम करता है, पहली साफ का नमाजी है, नमाज भी पढ़ता है और बाकी नेकियां भी करता है, लेकिन नेकियां करने के बाद उसके दिल में किसी के बारे में नफरत, कीना और बुग़्ज़ है, ये सारी की सारी नेकियां करता है,
फरिश्ते इसकी नेकियां, इसके इसका जो नामा अमाल है ये अल्लाह के दरबार में लेकर के जाते हैं। अल्लाह ताला इसकी नेकियों को रद्द कर देता है। फरिश्ते कहते हैं अल्लाह इस बंदे ने नेकियां की हैं, हमने देखा इसने क्याम भी किया है, लंबी लंबी तरावियां भी पढ़ी हैं, इसने रोज़े भी रखे हैं, सुबह से शाम तक इसने भूख और प्यास को भी बर्दाश्त किया है, अल्लाह इसकी नेकियां क्यों ज़ाया कर दी गई हैं, इसके नामा माल को क्यों रद्द कर दिया गया है। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि इस बंदे के दिल में मेरे बंदे के बारे में नफरत, कीना, बुग़्ज़ और अदावत है, इस वजह से इसकी कोई नेकी मेरे दरबार में कबूल नहीं है। ये है एक स्टैंडर्ड, ये है प्यारे पैगंबर के जो अरशादात हैं, ये कोई मेरी अपनी बातें नहीं हैं। प्यारे पैगंबर ने फरमाया है कि जो बंदा नेकियां करता है, नेकियां भी करता है, साथ उसके दिल में किसी के बारे में नफ़रत, कीना और बुग़्ज़ भी है, किसी से लड़ाई है, झगड़ा है, तो अगर ये नफ़रत और कीना ख़त्म नहीं करता, अला इन्ना फ़िल जसदि मुज़्गा इज़ा सालुहत सालुहत सायरु अमलिहि, अल्लाह ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक बंदा है उसका दिल पाक और साफ और शफाफ और क्लियर है तो सारे के सारे जो उसके अमल हैं वो भी सारे के सारे साफ हैं। अगर उसका दिल पाक और साफ नहीं है तो जो सारे के सारे अमाल करता है ये भी अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं है। इसलिए रमज़ान का महीना आ रहा है, हमें अपने दिल को पाक और साफ करना चाहिए, रमज़ान का इस्तकबाल पुरजोश करना चाहिए। ये साल बाद एक दफ़ा आता है, अगर हम नेकियां भी करें और सारी की सारी ज़ाय कर दी जाएं तो ये मतलब एक अल्लाह की तरफ से इसको तौफीक ना मिलना कह सकते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ ये बात है नेकियां रमज़ान से पहले पहले अपने दिलों को साफ़ कर लें, अपने दिल को नफ़रत, कीने और बुग़्ज़ से पाक कर लें, जिससे भी लड़ाई कोई झगड़ा है उससे अपने मामलात को दुरुस्त कर लें। एक मिनट नहीं लगता, बंदा मर जाता है उसके बाद नामोनिशान बंदे का ख़त्म हो जाता है। और बाद आपने देखा होगा बंदा मरता है और ऐसा बदबخت होता है कि उसके घर में से भी उस पर कोई रोने वाला नहीं होता, और बाद ऐसे होते हैं दुनिया को छोड़ करके जाते हैं, पूरे पूरे मोहल्ले, गांव, इलाके और मुल्क उसके लिए रोने वाले होते हैं, हर बंदे की जो आँख होती है अश्कबार होती है उसके लिए। वजह क्या होती है? वजह सिर्फ़ और सिर्फ बंदे का रवैया होता है, बंदे की बातें होती हैं, बंदे का अखलाक होता है, बंदे का किरदार होता है। बंदा मर जाता है, बंदे की अच्छी बातें और अच्छी यादें सिर्फ दुनिया में रह जाती हैं। इसलिए आखिर में ये कौल बयान करता हूँ, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐ इंसानों, ऐ बंदो, ऐ मोमनों, ऐ मुसलमानों, ऐ कलमा पढ़ने वालों, इस दुनिया में रह करके रोज़ा रख के भूख और प्यास को बर्दाश्त कर लो ताकि तुम्हें जहन्नम की भूख और भूख और प्यास है वो बर्दाश्त ना करनी पड़े। रात को उठ के तहज्जुद पढ़ा करो अंधेरे में ताकि तुम्हें कब्र का अंधेरा जो है वो बर्दाश्त ना करने पड़े। इसलिए अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे। वाखिर दुआ, अल्हम्दुलिल्लाह।